हेलो गाइस, मैं हूं स्वप्निल और स्वागत करता हूं स्वप्निल एक्स के आज के इस न्यू एपिसोड में। गाइस, मैं जिस टॉपिक के ऊपर आज बात करने वाला हूं वो है कि रियलमी का जो साउंड का इशू, बहुत कमेंट्स आ रहे हैं मेरे पास, बहुत ज़्यादा इशू आ रहा है। तो गाइस, वो इशू ऐसे तो मतलब सॉल्व होते नहीं है, कभी कभी क्या कस्टमर केयर पे भी बात करना पड़ता है और खुद से भी ट्राई करो तो कुछ हद तक सॉल्व हो जाता है। तो गाइज, जैसे कि मेरे फ़ोन जो जिससे मैं शूट कर रहा हूँ वो भी रियलमी का ही है, X2 है। तो गाइज, मैंने रियलमी के 5i2 Pro ऐसे बहुत सारे ब्रांड मैंने चेक किया हुआ है पर्सनली। तो गाइज, उसमें ज़्यादा इशू जिसमें आ रहा है कि साउंड इशू, मतलब सभी फ़ोन पे नहीं आ रहा है, कुछ कुछ फ़ोन पे आ रहा है, सेम ब्रांड का ही, सेम मॉडल का कुछ कुछ इशू पे आ रहा है। तो गाइज, मेरे को दो तीन चीज़ें जो पता चला, मैंने जो पर्सनली यूज़ किया उन फ़ोन में और मेरे फ़ोन में, वही सिर्फ आप लोगों को बताने वाला हूँ। गाइज देखो, बात वैसा है कि हर फ़ोन पे सभी ट्रिक्स इस्तेमाल करोगे तो सॉल्व हो जाएगा, वैसा मैं गारंटी नहीं दे सकता। क्योंकि गाइज ऐसा है कि सभी फ़ोन पे सभी ट्रिक्स काम नहीं करते हैं। तो आप मेरे सारे जो पिछले वीडियो है वो भी देख लो और ये भी देख लो कि मतलब किससे आपका सॉल्व हो रहा है। हो जाए तो अच्छा है आपके लिए, नहीं तो आपको मतलब कस्टमर केयर पे बात करना पड़ेगा और दिखाना पड़ेगा सर्विस सेंटर पे। सॉफ्टवेयर को कुछ इशू है तो हार्डवेयर का कुछ इशू हो तो गाइज, देखते हैं कि आज कैसा कैसा टिप्स मेरे पास है, वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ सारे टिप्स। तो चलो देखते हैं क्या क्या है। तो गाइज, मैं फर्स्ट नंबर पे जो टिप्स ला रहा हूँ वो मेरे एक मतलब कमेंट में एक भाई ने बताया कि मैंने भी पर्सनली वो करके देखा कि हाँ होता है। कि ऐसा है, अपना जो फ़ोन है उसके मतलब जैसे कि आप कोई रैंडमली गेम खेल रहे हो या तो रैंडमली गाना सुन रहे हो या तो ऐसे ऐसे कुछ रैंडमली ब्राउजिंग कर रहे हो, कभी कभी ऐसा होता है कि जंक्स फाइल जो होता है वो फ़ोन में स्टोर्ड होके वो मतलब कुछ जैसे कि वायरस जैसे ही कुछ करते फ़ोन पे, जैसे कि ऑडियो में काम करना बंद कर देते या तो स्क्रीन में कोई भी फ्लिकरिंग होते हैं, कभी कभी ऐसा ऐसा इशू होता है। तो गाइज, जो कैश मेमोरी डेटा होता है हमारा, वो हर फ़ोन पे होता है। वो एक बार जाके वो क्लियर करके आप देख सकते हो, वो क्लियर हो जाए तो आपके लिए अच्छा है, ठीक है। तो वो क्लियर करके मेरा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। और मेरे भाई का एक इशू आया था, मतलब मेरे एक दोस्त ने कमेंट किया था तो उनका भी सॉल्व हो गया। तो गाइस, वो इस्तेमाल करके देख सकते हो कि हर ऐप्स का जिसमें प्रॉब्लम आ रहा है और बाकी सारे ऐप्स का ऐप क्लियर, मतलब जो कैश मेमोरी है वो क्लियर करो और उसके साथ जो भी फ़ोन कैश है, कैश मेमोरी है, वो भी क्लियर करके देख सकते हो कि आपका सॉल्व इशू हो रहा है या नहीं। इशू सॉल्व हो जाए तो अच्छा है। और मैंने पर्सनली अलग अलग फ़ोन पे जो किया था, बाकी एक उसमें भी सॉल्व नहीं हो रहा था कैश मेमोरी, तो उसमें मेरे को फैक्ट्री रीसेट करना पड़ा। तो उससे फैक्ट्री रीसेट करके भी बहुत सारे सॉल्व हो जाता है। और कभी कभी जिससे डॉल्बी मोड है, जिस फ़ोन पे रियलमी के डॉल्बी मोड है, उसमें तो डॉल्बी साउंड हर जगह पे इस्तेमाल कर सकते हो। और दूसरी जगह जो है वो है कि स्पॉटिफाई और गूगल प्ले जो है म्यूज़िक है, तो उसमें मतलब चेक कर लेना, हर जो म्यूज़िक है ऐप्स है, उसी ऐप में जो इक्वलाइज़र आता है, इक्वलाइज़र एक आता है, उसको जाके डिजिटल इक्वलाइज़र आता है, उसको जाके ऑन कर देना। गूगल प्ले स्टोर में, गूगल म्यूज़िक में कैसा है कि उसके सेटिंग्स में जाके इक्वलाइज़र जो है उसको बूस्ट कर दो। तो उसमें कुछ मतलब कुछ फ़र्क दिखता है, लेकिन इतना ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। लेकिन ऐसा ट्रिक्स अप्लाई मत कर देना, क्योंकि पहले हम करते थे कि फ़ोन को रूट कर देते थे, वो अच्छे फ़ोन के लिए अच्छे नहीं होता है। वो रूट मत करना, रूट करके भी ये सॉल्व नहीं होगा। और ज़्यादा सॉल्व नहीं हो रहा है तो एक बार सर्विस सेंटर पे दिखा देना, क्योंकि ऐसे रूट वूट करके ओएस का कुछ
ऐसा वैसा करके कोई ऐसा कुछ मत करना, क्योंकि ऐसा इसमें दिक्कत भी होता है कभी कभी फ़ोन में ज़्यादा मतलब उसके लाइसेंस के साथ खिलवाड़ करके उसके इशू हो जाता है कभी कभी फ़ोन के साथ। तो गाइज़ और कुछ टिप्स में जो बता सकता हूँ वो है कि कभी कभी हम एपीके की तरफ से कुछ ऐप इंस्टॉल करते हैं, वो कभी कभी सिक्योर्ड नहीं होता है, ठीक है। तो उससे भी कभी कभी प्रॉब्लम होता है फ़ोन पे, डेटा ज़्यादा कंज्यूम कर लेता है, या तो वायरसेस आ जाते हैं उसके साथ, या तो कोई भी मालवेयर आ जाता है, और कभी कभी ऐसा भी होता है इसके साथ दूसरा कोई ऐप इंस्टॉल हो जाता है। वो सारे ऐप्स हटा के देखो, फ़ोन को एकदम से फैक्ट्री रीसेट करके एकदम से क्लियर करके देखो कि फ़ोन अच्छे से ढंग से चल रहा है, तो उसको फिर से मतलब इस्तेमाल करके देखो कि साउंड वगैरह आता है क्या नहीं। तो वो सारे जो ऐप्स है वो एकदम से अनइंस्टॉल कर दो, वो इंस्टॉल करो ही मत, क्योंकि वो ऐप ज़्यादातर फ़ोन पे हम पहुंचाते हैं। तो उसी ऐप मैंने भी उसी ऐसे कुछ ऐप्स इंस्टॉल किया था, तो बाद में फिर क्लियर करके सब कुछ डेटा वेटा जो भी था तो सॉल्व हो गया। तो फिर भी मैं बता रहा हूँ कि मतलब किस फ़ोन पे कौन सा ट्रिक्स काम आएगा पता नहीं, तो मेरा पिछले वीडियो भी देख लेना, इसके ऊपर ही है। तो मैं सिर्फ सॉल्व इशू हो रहा है तो मेरा कुछ सॉल्व हो रहा है तो आप लोगों को भी साथ शेयर कर रहा हूँ कि हो जाए आप लोगों का। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ, और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए इधर आ रहा हूँ और वीडियो बनाने का कोशिश कर रहा हूँ। तो गाइज़ कुछ भी इशू और कुछ भी फ़ोन के बारे में इशू हो तो मेरे को कमेंट में बताओ, मैं कोशिश करूँगा कि मेरे को जितना आता है और जितना करके दे सकता हूँ सॉल्व वो करके दूँगा ज़रूर, वादा है मेरे से। एंड में इतना ही बताऊँगा कि इस टाइम पे घर में रहो और क्या, मतलब जितना हो सके कोशिश करो, और गुड बाय एंड टेक केयर।